क्या तुमने कभी सोचा कि आखिर कुछ लोग सोते वक्त खराटे क्यों लेते हैं? तो दरअसल होता क्या है कि जब हम गहरी नींद में होते हैं तब हमारे गले और नाक की मांसपेशियां ढीली हो जाती हैं और फिर जब हम सांस लेते हैं तो उसके कारण जब हवा आती है तो हवा के आने जाने से कंपन पैदा होता है और फिर यही कंपन खराटे की आवाज बन जाता है। साथ में उन लोगों में तो खराटे की दिक्कत ज्यादा होती है जो लोग पीठ के बल ज्यादा सोते हैं, साथ में जिनकी नाक हमेशा बंद रहती है, साथ में जिनका वजन ज्यादा होता है या फिर वो लोग ज्यादा थके होते हैं, उन्हें खराटे की दिक्कत ज्यादा होती है। तो भेज दो ये वीडियो अपने खराटे मारने वाले दोस्त को।